देशहित में आपको बता दें, धार्मिक व पौराणिक मान्यता है कि सागर मंथन के समय भगवान धन्वंतरी अमृत कलश के साथ अवतरित हुए थे। उनके कलश लेकर प्रकट होने की घटना के प्रतीक स्वरूप ही बर्तन खरीदने की परंपरा का प्रचलन हुआ। पौराणिक मान्यता है कि इस दिन आभूषण, बर्तन या चल अचल संपत्ति खरीदने से उसमें 13 गुनी वृद्धि हो जाती है। धन्वंतरी के चारों हाथों में खास विशेषता है, शंख, चक्र, अमृत और औषधि या दवा। धन्वंतरी की ये 4 विशेषता धन से उत्पन्न होने वाले 15 दोषों या अवगुणों से बचाती है। शंख संकल्प का प्रतीक है, जो चोरी, झूठ, व्यभिचार या जुआ जैसी बुरी आदतों से रोकता है। चक्र की बात करें तो पराक्रम का संदेश देता है, 3 दोषों से बचाता है, हिंसा, भेद बुद्धि और दुश्मनी। अमृत आप में निर्भय होने का भाव उत्पन्न करता है और आपको दंभ यानी कि मिथ्या अभिमान, घमंड, गर्वानी, घमंड, अहंकार, अविश्वास और अभद्र भाषा के प्रयोग से बचाता है। औषधि के बारे में आपको बताते हैं, आप जानते हैं दवा होती है जो आपको स्वास्थ्य का सामर्थ्य देती है और काम, क्रोध और नशे की लत से दूर रखती है। भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। मोहम्मद गौरी और महमूद गजनवी जैसे आक्रांता, मुस्लिम आक्रांता देश का सोना लूट कर लेकर गए। देश का सोना फिरंगियों ने भी दोनों हाथों से लूटा, लेकिन सोने की चिड़िया सोने की ही रही। आज भी पूरी दुनिया का करीब 11% सोना यानी कि करीब 24,000 टन सोना भारत के पास है। आज धनतेरस है और आज के दिन सोना खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। धनतेरस के मौके पर पिछले साल के मुकाबले इस साल ज्वेलरी की डिमांड काफी बढ़ गई है। दिवाली रोशनी का त्योहार है, खुशियों का त्योहार है और इसी के साथ धन और वैभव का भी। और इसकी शुरुआत हो जाती है धनतेरस से। धनतेरस को लेकर बाजार पूरी तरीके से तैयार है, लोग भी खरीदारी में जुट गए हैं। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल कहता है कि दुनिया में जब से सोने का खनन शुरू हुआ है, तब से अब तक 2 लाख टन सोना जमीन के गर्भ से निकाला जा चुका है। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट कहती है कि इस 2 लाख टन सोने का 24,000 टन सोना भारत में है। आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत में मौजूद 24,000 टन सोने का 21,000 टन सोना भारत की महिलाओं के पास है। धनतेरस के साथ साथ कई दूसरे त्योहारों में भी भारत की महिलाएं सोना खरीदती हैं और उनका खरीदा गया सोना गोल्ड रिजर्व वाले सबसे बड़े 5 देशों के बैंकों के भंडार अमेरिका के 8,000 टन, जर्मनी के 3,300 टन, इटली के 2,450 टन, फ्रांस के 2,400 टन और रूस के 1,900 टन से भी ज्यादा हैं। इस धनतेरस हम सोच रहे हैं कि कुछ ज्वेलरी ली जाए क्योंकि वेडिंग सीजन भी आ रहा है। धनतेरस पर सोना खरीदना तो शुभ माना जाता है। पूरे साल हम वेट करते हैं कि दिवाली आए, धनतेरस आए कि और हम अपने मॉम डैड को बोले कि मॉम मुझे एक रिंग चाहिए। तो ऐसा है भारत देश जो सोने की चिड़िया था, है और हमेशा रहेगा। दिल्ली से कविता शर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।